अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, टेक्निकल फन में खुशामदीद। आज के वीडियो का टॉपिक है हमारे पास ओरिएंट के एक ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का मॉडल है। तो इसको कैसे फिट करना है और कैसे यूज़ करना है तो मैं आपको फुल डिटेल के साथ बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के आइकन पर क्लिक कर दें ताकि नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपने इसको फिट कैसे करना है और कैसे आपको कौन कौन सी इसको एहतियात करनी है आपको। तो ये इसका अंदर वाला टब है। तो ये दोनों साइडों पे मुख्तलिफ डिज़ाइन में आते हैं। ये इसमें टब जो है इसके ओरिएंट के, तो इसमें ये इसको थोड़ा सा आप ऐसे करके इसको थोड़ा सा पुश करके इसको बाहर निकाल के इसमें आपके कपड़ों की जो है मैल वगैरह वो जमा होती है। आप कपड़ों को जब आप वाश करते हैं तो इसको आपने 2-3 वाश के बाद इसको आपने लाजमी से खोल के इसको साफ़ कर लेना। ऐसे ही इसको पुश करके इसको फिट कर देना है दोनों साइडों पे। ऐसे ही है, इसको दोनों साइडों पे इसको निकाल सकते हैं हम। उसके बाद हमारा जो है जहाँ पे आपने इसको पाउडर डालना है, तो ये याद रखना है इसमें आपने जितना पाउडर एक बार में कपड़ों को वॉश करने के लिए डालना है उतना ही डालना है, क्योंकि अगर ज़्यादा डालेंगे तो एक बार में ही वो वॉश करके बाकी जो बचा हुआ जो वो वॉशिंग पाउडर जो पानी आया वो बाहर निकाल देगा। स्पिन करके जो स्पिन करने से पहले ही ये बाहर निकाल देगा सेंसर इसको खुद ब खुद ही, तो वो आपका ज़ाया हो जाएगा। इसके बाद हम ऊपर आते हैं। तो ये वो पाइप है जिससे आप इसको पानी इन होगा इसके ज़रिए। तो आपने इसको ऐसे इसको खोलना है और ऐसे ही इसको फिट कर देना है। ये इजी है, मैं आपको दिखाता हूँ इसको कैसे आप खोल के इसको फिट कर सकते हैं। तो ये खुल गया। अगर आपका पानी नहीं सही तरह से वर्क कर रहा है, अंदर इंटर नहीं हो रहा मशीन के अंदर, तो इसको जाली, इसके अंदर जाली लगी हुई है, उसको अच्छी तरह से किसी ब्रश वगैरह से वो साफ़ कर लें इसको और फिर इसको ऐसे ही बंद कर दें। अच्छा, बंद करने के बाद अब यहाँ पे आते हैं। इसका जो ये वाला पाइप है जहाँ से आप इसको वाटर का कनेक्शन देंगे, पानी का। तो पानी का कनेक्शन देने के लिए आपको ये याद रखना होगा कि जब भी आपने मशीन को ऑन करना है तो आपका जो है पानी वो हमेशा खुला होना चाहिए, ऑन होना चाहिए। इसको बंद करने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ऑटो ही वो सेंसर जो है वो ख़ुद ब खुद ही पानी ले लेता है और बंद कर देता है। वो ऑटो सेंसर के ज़रिए ही वर्क करता है। उसके बाद नीचे आपको नज़र आ रहा होगा ये हमारा डिस्चार्ज पाइप है, जहाँ से पानी को हम डिस्चार्ज करते हैं। तो आपने उस जगह पे इसको रखना है जहाँ पे आपको जो पानी डिस्चार्ज होता है। तो इसको हमेशा आपने नीचे रखना है जब भी आपने मशीन को चलाना है, वो कपड़ों को वॉश करने के लिए ऑन करना है, तो इसको आपने चलाना है। और इसके अलावा इसको फिट करने की कोई ऐसी ज़रूरत नहीं होती। बस यही चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है। अब हम आते हैं इसके मेन्यू की तरफ। तो सबसे पहले आपको नज़र आ रहा होगा रेड बटन जिसके ऊपर ऑन और ऑफ़ लिखा हुआ है। आपने सबसे पहले इसको ऑन करना है और उसके बाद आपने इसको वाटर लेवल को सेट करना है। आपको लास्ट पे नज़र आ रहा होगा वाटर लेवल, तो आपने इसको सेट करना है अपने हिसाब से, जितना भी आपको चाहिए, जितने भी आपने कपड़ों को वॉश करना है उस हिसाब से। आपको 1 2 3 4 5 6 7 8 तक है, तो आपको जितना भी मैक्सिमम या मिनिमम कितना भी करना है आप उसको उतना ही सिलेक्ट कर लें। उसके बाद आपने प्रोग्राम को सिलेक्ट करना है। प्रोग्राम पे आ जाना है। फर्स्ट पे आपने प्रोग्राम को सिलेक्ट करना है। प्रोग्राम में आपको नॉर्मली डेलिकेट, जीन्स, मिनी वॉश वगैरह। तो ड्राई टब का मैं बता दूं को आपको ड्राई टब को इस वजह से ऑप्शन रखा गया है इसमें कि आप इसको जब आप कपड़े वॉश करते हो इसको नॉर्मली कंडीशन पे आपको इसको मशीन को खुद ब खुद ही इसको टब को वॉश करना होता है। आपको सिंपल इसको खाली चलानी पड़ेगी मशीन को, कोई कपड़ा नहीं आपने डालना इसको वॉश के लिए।
तो इस वजह से आपको ड्राइड, अगर आपने ऐसा करना है, आपको महीने में एक बार, एक मंथ में एक बार इसको ड्राइड आपको यूज़ करना लाजमी है। क्योंकि इससे इसका फ़ायदा ये होगा आपको कि आप इसको मशीन को ज़्यादा टाइम तक यूज़ कर सकोगे और प्रॉब्लम कम आएगी इसमें। उसके बाद आपको क्विकली आपने यूज़ करना है, तो इसको आप ना ही यूज़ करें तो ठीक है, नॉर्मल आप इसको नॉर्मल पे यूज़ करें तो वो इसको ठीक है। उसके बाद आपको इसको स्पिन टाइम देना है। स्पिन टाइम आपको ने सेलेक्ट करना है 1 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट या 7 मिनट। तो आपने मैक्सिमम इसको 7 मिनट पे रखेंगे तो ज़्यादा इसको स्पिन करेगा, कपड़े ज़्यादा सुखाएगा। अगर 5 मिनट में करेंगे तो कम, ज़ाहिर सी बात है, उस पर कम कपड़ों को वो सुखाएगा। उसके बाद राइंस और वाश है। ये राइंस जो कपड़ों को खंगालना कहते हैं हम, वैसे कपड़ों को वाटर को साइकिल कर देता है कि कपड़ों को पानी के साथ वॉश करता है सिंपली। जैसे हम मशीन से, मैनुअली मशीन से निकाल के इसको